कृपया ध्यान। अरे कहाँ है ड्राइवर ट्रेन चला साहब? क्यों नहीं रहा? रुक साले, तेरी तो भी कंप्लेंट ट्रेन करता चलाओ हूँ। ना, हेलो पुलिस। बहुत देर बोल हो क्या हुआ? गई है। सर ये ड्राइवर ट्रेन नहीं चला रहा, अब आप ही कुछ कर सकते हो। भाई इसमें मैं तो कुछ नहीं कर सकता, सिपाही लेकिन साहब हाँ, आ गए। सिंघम सर जरूर कर सकते हैं। रुक अभी बुलाता हूँ। हेलो सर, जल्दी से फोन ट्रेन लगा की रहे पटरी हैं पे आ जाओ, किसी को। आज हमें आपकी बहुत ज्यादा जरूरत है। हाँ भाई, क्या हो गया? अरे सर मेरे को इस ट्रेन में बैठे 1 घंटा हो गया, ये ट्रेन चला ही नहीं रहा ड्राइवर। अरे तुम ऑफिसर दोनों में साहब दिमाग भी आ नहीं है गए क्या? हैं। तुम दोनों एक बार मेरे साथ चलो। चलो चलो। कह रहे हैं हमारे साथ आओ, कहूँ नहीं चला। ये देखो, जब ट्रेन में इंजन ही नहीं लगा हुआ तो ट्रेन चलेगी कहाँ से? तो सर फिर अब कुछ तो इलाज होगा इस ट्रेन को चलाने का। हाँ, बिना एक इंजन इलाज के है, ट्रेन जैसे ही कैसे लोग चलेगी? नीचे सब्सक्राइब का इंजन बटन बनाना दबाएंगे ये ट्रेन बिना इंजन के चल पड़ेगी। विश्वास नहीं होता तो दबा के सब्सक्राइब देख लो।